session of process costing. In the last session, मैंने तुम लोग को एक sum करवाया था और एक sum homework दिया था. I hope वो sum सब लोग ने practice किया होगा. मैंने बोला था तुम लोग को क्या क्या accounts बनाने और एक similar sum भी मैंने करवाया था. So you must have prepared 3 process accounts and then along with that you must have prepared for your practice normal loss and abnormal gain account. I hope सब लोग का वो sum हो गया. Okay. So I am supposed to start a similar type of sum today, जिसमें एक ही different थोड़ा change है, but it is necessary for you all to understand कि वो एक change या फिर एक addition की वजह से sum में क्या changes आ रहे. Okay. So let's start with the 8th sum today. I'll read the 8th sum. You can see. Okay. Just a second. Okay, let's start. A product of a manufacturing concern passes through 2 processes, that is A and B, and then to the finished stock. So they are saying ki do process hai, so ye wale samay you just have to prepare 2 processes A and B, and then to finish stock. So obviously jo last process hai wahan se kahan par transfer ho jayega, finish stock account mein. Uske baad the following figures have been taken from this book for the year ended 31st March 2013. Okay, then see what all information is given. So they have given you a table jahan pe particulars aur do process ka information diya hai, process A and process B. Sabse pehle they have told you raw materials introduced in process in units. Can you see brackets mein units diya hai? So कितना raw material A में introduce किया था, 10,000. Now अभी तक जितने भी sum we did उसमें क्या था, सिर्फ first process में raw materials introduce हो रहे थे. But can you see in process B also there are raw materials introduced, even if it is a lesser quantity it is introduced. So probably क्या हो सकता है कि कुछ extra material की requirement होगी process B में, मतलब उसके अलावा वो process नहीं कर सकते complete. So that is why process B में अलग से. So A से also you are transferring few units which were done processing, but B का काम करने के लिए unit more units, और probably ऐसे भी हो सकते हैं कि पहले के थोड़े units हैं जिसपे काम करना बाकी है. Okay, then उसके बाद they have given you cost of raw materials introduced per unit. So जो raw material we are introducing into the process उसका per unit का rate कितना है वो दिया है question में. So it is 125 or 200 for process A and B respectively. Then you have wages, machine expenses, direct expenses, other factory expenses, indirect materials. So these are all expenses. Thode zyada expenses diye compared to last sums that we did. So all the expenses go on the debit side. So comparatively, you'll have to prepare a bigger process account this time. Then normal loss in weight. Now normal loss in weight. So can you go back to some previous sessions that I did with you all? Remember, maine do type ke losses karwaye the. One was weight loss and another was scrap. वेट लॉस मैंने क्या बोला था कि व्हेन यू आर प्रोसेसिंग, सो काम करने के टाइम इवेपोरेशन में थोड़े ना थोड़े यूनिट्स डिसअपियर हो गए, जिसकी वजह से यूनिट्स कम हो गए. सो दैट इज नोन एज वेट लॉस. यू कैन नॉट सेल इट इन द मार्केट बिकॉज इट इज इवेपोरेटेड. अभी वो यूनिट्स हम लोग के पास है ही नहीं. बट वॉट इज स्क्रैप्ड यूनिट्स? स्क्रैप यूनिट्स का मतलब है खराब हो गए. इफ यू सेल इट इन द मार्केट यू विल गेट सम मनी बैक, विच इज नथिंग बट स्क्रैप वैल्यू. ओके, सो दिस इज अ नॉर्मल लॉस विच वॉज नोन. वाई इज इट नोन एज नॉर्मल लॉस? फर्स्ट ऑफ ऑल बिकॉज पता था कि इतना वेस्टेज होने वाला है. बट ये जो नॉर्मल लॉस का वेस्टेज है, इट इज इन वेट. इन वेट मतलब सिर्फ यूनिट्स कम हुए हैं. ओके, सो कितना दिया है? सो दे आर सेइंग इट इज 5% इन बोथ द प्रोसेसेस, एंड ब्रैकेट में लिखा है परसेंट ऑन टोटल यूनिट्स इंट्रोड्यूस्ड इन ईच प्रोसेस. सो हाउ डू यू कैलकुलेट 5%? सो वो लोग बोल रहे हैं कि 5% जितने नंबर ऑफ यूनिट्स, बट एक वर्ड यूज किया है टोटल यूनिट्स. नाउ व्हाई इज दिस वर्ड यूज? सो फर्स्ट प्रोसेस इज स्टिल फाइन. सो इफ आई टॉक अबाउट प्रोसेस बी, प्रोसेस बी में ए से भी कुछ ट्रांसफर हो रही यूनिट. सो जैसे कि लेट्स से ए से बी में कुछ ट्रांसफर हुआ, ओके, व्हाट वी यूजुअली डू, और उसके बाद बी में एडिशनल यूनिट्स भी इंट्रोड्यूस हो रहे. कैन यू सी 700 यूनिट्स स्टॉक में जो दिया है? सो ये दोनों यूनिट्स मिला के देन यू हैव टू कैलकुलेट परसेंटेज ऑफ लॉस. ओके, दैट इज वाई दे हैव क्लियरली मेंशन टोटल इनपुट. टोटल इनपुट मतलब पिछले प्रोसेस से जो आया प्लस ये प्रोसेस में नया जो आया, दोनों प्रोसेस का मिला के देन यू हैव टू कैलकुलेट. नेक्स्ट दे आर सेइंग नॉर्मल स्क्रैप परसेंटेज ऑफ टोटल इनपुट्स इंट्रोड्यूस इन ईच प्रोसेस. नाउ दिस इज नॉर्मल रेगुलर स्क्रैप विच यू कैन सेल इन द मार्केट एंड यू कैन गेट मनी. उसके ऊपर वाला क्या था? वेट लॉस, मतलब उसमें सिर्फ यूनिट्स कम हो रहे हैं. इसमें क्या हो रहा है? यूनिट्स तो कम हो रहे हैं, वेस्टेज हो रहा है, बट इफ यू सेल इट इन द मार्केट यू विल गेट सम मनी. देन दे आर सेइंग इट इज 10% फॉर बोथ द प्रोसेसेस. रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ स्क्रैप
per 10 units. Now this is very important, okay. First of all, realizable value of scrap. So, कौन सा scrap am I selling? So, इसके ऊपर ही जो तुम लोगों को sentence दिया था, the scrap which can sell in the market, not weight loss. Please, I am making myself very clear. Weight loss market में sell नहीं होगा. सिर्फ ये scrap जो market में sell हो सकता है, उसका realizable value दिया है, okay? And how is the realizable value given? They are saying for every 10 units, this is the rate. So for if let's say हमारा 10 units नहीं और हमारा 1000 units हो रहे, तो 1000 units के लिए कितना ऐसे होगा? Okay, I'll show you the calculations later on. So for every 10 units, process A mate is 800 and process B mate is 2000. Then they are saying output in units. Output in units मतलब हर एक process के end में कितने units ready हुए? How much is the output that is ready? So they are saying it is 8300 in A and 7800 in B. रिमेंबर मैंने एक चीज बोला था तुम लोग को लास्ट सेशन में, व्हाट वाज इट? आउटपुट दिया होगा तो ही यू कैन गेट एबनॉर्मल गेन और यू कैन गेट एबनॉर्मल लॉस. अगर आउटपुट नहीं दिया डायरेक्टली, व्हाट एवर इज द बैलेंसिंग फिगर, दैट इज योर आउटपुट. ओके, सो यहां पर आउटपुट दिया है मतलब शायद से एबनॉर्मल लॉस या फिर एबनॉर्मल गेन हो सकता है. देन दे आर सेइंग प्रिपेयर प्रोसेस अकाउंट्स, एबनॉर्मल लॉस एंड एबनॉर्मल गेन. सो वी हैव टू प्रिपेयर फोर अकाउंट्स. हाउ? दो प्रोसेस के अकाउंट, एक एबनॉर्मल लॉस और एक एबनॉर्मल गेन. चलो लेट्स प्रिपेयर दैट. सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 8. ओके, सो सबसे पहले प्रोसेस ए अकाउंट एंड देन यू हैव प्रोसेस बी अकाउंट. Then after this, what do you have? दो process बना लिया. इसके बाद क्या बनाने को बोला है question में? Abnormal loss and abnormal gain. So see, I have prepared this. So this is abnormal loss and this is abnormal gain. Okay. So we are done with the four accounts. Let's start with the sum. सबसे पहले वी स्टार्ट विथ प्रोसेस ए. ओके, प्रोसेस ए में किससे शुरुआत करेंगे? सो द नंबर ऑफ यूनिट्स इंट्रोड्यूस. कितना नंबर ऑफ यूनिट्स इंट्रोड्यूस बोला है? सो दे आर सेइंग 10,000 यूनिट्स आर इंट्रोड्यूस्ड एट 125. सो प्रोसेस ए में आई विल राइट टू रॉ मटेरियल्स इंट्रोड्यूस्ड 10,000 at the rate 125. So 10,000 into 125 comes to 12,50,000. Okay, so we are done with the input that was given in the question. Apart from that, kya kya diya hai question mein? So after that you have wages, machine expenses, direct expenses, other factory expenses and indirect materials. Ye sara ka sara you have to write it on the debit side. So let's start writing. Wages 2,80,000. So I'll write here 2 wages, directly the amount 2,80,000. Then you have 2 machine expenses. Ye bhi directly amount. How much is the amount that is given in the question? So they are saying it is 20,000. Okay, so I'll write 20,000 here. ओके, उसके बाद क्या दिया है? सो दे आर सेइंग यू हैव डायरेक्ट एक्सपेंसेस 10,000 एंड अदर फैक्ट्री एक्सपेंसेस 45,000. डायरेक्ट एक्सपेंसेस एंड अदर फैक्ट्री एक्सपेंसेस 10,000 and 45,000. So 10 and 45, and one more expense that is given is 2 indirect material 5,000. So I'll write here 2 indirect material. Ye bhi kuch units mein nahi. So directly amount 5,000. So that means we are done with the debit side of the part.
डेबिट साइड में जितनी भी एक्सपेंसेस थे वी रिकॉर्डेड ऑल द एक्सपेंसेस. ओके सो नाउ लेट्स कम टू द क्रेडिट साइड. व्हाट डू वी यूजुअली राइट ऑन द क्रेडिट साइड? वी जनरली राइट नॉर्मल लॉस. ओके बट यहाँ पर दो टाइप का नॉर्मल लॉस है. वन इज वेट लॉस एंड अदर इज स्क्रैप. सबसे पहले जो दिया है वही लिखते हैं. सबसे पहले वेट लॉस लिखा है. सो कितना परसेंट बोला है? 5% ऑफ इनपुट. सो सबसे पहले राइट हियर बाय वेट लॉस. हाउ मच परसेंट? तो दे आर सेइंग इट इज 5% ऑफ इनपुट. इनपुट कितना है? 10,000. सो वी हैव टू कैलकुलेट 10,000 का 5%. सो 10,000 इंटू 5% दैट कम्स टू 500. ओके नाउ सिंस दिस इज वेट लॉस, ऑब्वियसली बात है सिर्फ वेट कम हुआ है, मतलब सिर्फ यूनिट्स कम हुए हैं. यू कैन नॉट सेल इट इन द मार्केट, मतलब इसका कोई रेट नहीं है, रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है, तो इसका कोई अमाउंट भी नहीं है. क्लियर? वेट लॉस सिर्फ यूनिट से कम हो रहा है, उसका कोई भी रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है. यूनिट्स कम हो गए इसलिए लिख दिया, बट उसका अमाउंट कुछ नहीं है, तो वहां पर क्या आएगा? डैश. ओके उसके बाद दे आर सेइंग नॉर्मल स्क्रैप. सो दिस इज नॉर्मल लॉस. सो आई राइट हियर बाय नॉर्मल लॉस. ठीक है, अभी नॉर्मल लॉस कितना बोला है? सो दे आर सेइंग इट इज 10% ऑफ इनपुट. सो 10% अगेन, हाउ मच इज द इनपुट? द इनपुट इज 10,000. सो दैट कम्स टू 1,000. कितना आ रहा है? 1,000 आ रहा है. 10% ऑफ 10,000 इज 1,000. ओके नाउ दे आर सेइंग रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ स्क्रैप पर 10 यूनिट्स इज 800. सो पर 10 यूनिट्स का 800, देन व्हाट? सो लुक हियर, सो आई प्रिपेयर अ वर्किंग नोट. ओके फॉर प्रोसेस ए फर्स्ट विल कैलकुलेट. ओके दे आर सेइंग फॉर एवरी 10 यूनिट्स, आई एम टॉकिंग अबाउट रुपीज. ओके सो दे आर सेइंग पर 10 यूनिट्स यू विल गेट रुपीज 800. मार्क माई वर्ड्स, मैं बोल रही हूँ रुपीज 800, मैं ये नहीं बोल रही हूँ पर यूनिट. इन टोटल 10 यूनिट का 800 रुपये मिलेगा. एक यूनिट का कितना वो अब तक नहीं पता. ठीक है सो 10 यूनिट का यू आर गेटिंग 800 रुपीज. अपने कितने यूनिट्स हुए हैं लॉस में? 1,000. सो देन यू हैव टू कैलकुलेट, अगर 10 यूनिट्स का 800, सो 1,000 यूनिट्स का कितना? सो यू क्रॉस मल्टीप्लाई, यू विल गेट अ वैल्यू. सो लेट्स डू इट. 1,000 into 800 divided by 10. So the value is 80,000. How much is the value? 80,000. Now this value is also in terms of rupees. So that means मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा 1,000 units बेचने का total rupees कितना मिल रहा है? I'm getting 80,000. सो टेल मी वन थिंग, अगर मुझे ये निकालना होगा कि एक यूनिट के पीछे कितना मिला, सो वॉट विल आई डू? आई विल डू 8,000 डिवाइडेड बाई 1,000. आई एम मेकिंग माई सेल्फ अगेन वेरी क्लियर. ये 1,000 का 80,000 रुपीज वी फाउंड आउट, मतलब क्वेश्चन में दिया था कि 100 यूनिट्स का टोटल रुपीज कितना मिल रहा है. सो टोटल मिल रहा था 10 यूनिट्स का 800. ओके सो दैट मींस 1,000 यूनिट्स का कितना? सो सी हियर, 10 यूनिट्स का 800, सो 1,000 का वी गॉट 80,000, क्रॉस मल्टीप्लाई करके वी फाउंड आउट. सो दिस इज इन टर्म्स ऑफ रुपीज, तो मैंने यहाँ पर रुपीज में लिखा. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द रेट. हाउ डू वी फाइंड आउट द रेट? सो इट इज 80,000 डिवाइडेड बाय 1,000. सो 80,000 डिवाइडेड बाय 1,000 इज नथिंग बट 80 रुपी. तो एक यूनिट के पीछे कितना मिलेगा? 80 रुपी मिलेगा. ठीक है, इतना समझा, लेट्स गो अहेड. उसके बाद लास्ट क्या दिया है? लास्ट क्वेश्चन में दिया है आउटपुट. सो आउटपुट के लिए व्हाट डू वी राइट? वी लीव अ लाइन एंड वी राइट बाय ट्रांसफर टू प्रोसेस बी अकाउंट. ठीक है, कितना ट्रांसफर हो रहा है? सो दे आर सेइंग 8,300 यूनिट्स आर गेटिंग ट्रांसफर्ड. ओके कितने यूनिट्स ट्रांसफर हो रहे? 8,300. दैट मींस आई एम डन विद ऑल द थिंग्स दैट वर गिवन इन द क्वेश्चन. जितने भी चीजें दिए थी मैंने सारी चीजें रिकॉर्ड कर ली. सो नाउ इट्स टाइम टू टोटल. सो नाउ व्हाट इज द फर्स्ट रूल ऑफ टोटलिंग? चेक वेदर द इनपुट इज इक्वल टू आउटपुट. सो यहाँ का इनपुट का टोटल इज 10,000. लेट्स चेक क्रेडिट साइड का कितना है. सो 500 प्लस 1,000 प्लस 8,300 कम्स टू 9,800. यहाँ पर जबकि कितना आ रहा है?
10,000. मैंने सोचा था कि 10,000 के यूनिट्स में से दोनों अगर मैं स्क्रैप माइनस कर दूंगी और वेट लॉस माइनस कर दूंगी सो जितने भी यूनिट्स आएंगे उतने बनने चाहिए थे, बट नहीं, कम यूनिट्स बन रहे. सो अगर कम यूनिट्स बन रहे हैं सो बैलेंसिंग फिगर जो हो गया वो क्या हो गया, मेरा एबनॉर्मल लॉस. जस्ट अ क्विक चेक, इनपुट कितना था 10,000, उसमें से लॉस दो हो गए जो पहले से पता थे, सो दोनों लॉसेस माइनस हो जाएंगे. सो दिस कम्स टू 8,500, दिस इज माई नॉर्मल आउटपुट. उसके सामने एक्चुअल आउटपुट कितना है, सो इट इज 8,300. तो ये जो एक्स्ट्रा 200 नहीं बने वो लॉस ही हो गया, बट ये कौन से टाइप का लॉस हो गया, ये हो गया मेरा एबनॉर्मल लॉस. क्यों? क्योंकि मुझे नहीं पता था कि इतना लॉस होगा. सो यहाँ पर आएगा बैलेंसिंग फिगर 200 यूनिट्स. सो आई राइट हियर बाय एब नॉर्मल लॉस. इतना क्लियर है कैसे आया? ओके, इतना होने के बाद दैट मीन्स मैंने यूनिट्स इक्वल बता दिए, जो बैलेंसिंग फिगर था वो लिख दिया. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द रेट. ओके, वॉट डू वी हैव टू फाइंड आउट द रेट एंड वॉट इज द फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग आउट द रेट? कम ऑन, लेट्स कम हियर एंड लेट्स फाइंड आउट. आई प्रिपेयर अनदर वर्किंग नोट, वर्किंग नोट नंबर 2, कॉस्ट पर यूनिट. टेल मी द फॉर्मूला. इट इज कॉस्ट ऑफ प्रोसेस माइनस सेल वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस अपॉन इनपुट माइनस नॉर्मल लॉस. करेक्ट, ये मेरा फॉर्मूला है, याद आया ऐसा कुछ किया था. सो नाउ लेट्स फाइंड आउट द कॉस्ट पर यूनिट फॉर प्रोसेस ए. अगर प्रोसेस ए का कॉस्ट पर यूनिट फाइंड आउट करना है, सबसे पहले क्या चाहिए? कॉस्ट ऑफ प्रोसेस. कॉस्ट ऑफ प्रोसेस कहाँ से मिलेगा? सो दिस डेबिट साइड ऑफ योर एनी प्रोसेस अकाउंट. सो व्हेन यू ऐड द एंटायर डेबिट साइड का टोटल यू विल गेट कॉस्ट ऑफ प्रोसेस. सो लेट्स ऐड 12,50,000 प्लस 2,80,000 प्लस 20,000 प्लस 10,000 प्लस 45 एंड प्लस 5. ओके, लेट्स जस्ट चेक. 12,50,000, 2,80,000, 20, 10, 45 एंड 5,000. व्हाट यू गेट इज 16,10,000. मैं यहाँ पर लिख देती हूँ 16,10,000. उसमें से सेल वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस. नाउ अगेन यू हैव टू टाइप्स ऑफ नॉर्मल लॉसेस, वन इज स्क्रैप एंड वन इज वेट लॉस. वेट लॉस के कुछ भी पैसे रियलाइज नहीं हुए, बट स्क्रैप के पैसे रियलाइज हुए. ओके, सो कितने पैसे रियलाइज हो गए? 80,000. ओके, सो दैट इज द सेल वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस. सो यू हैव टू राइट हियर 80,000 द होल अपॉन इनपुट. इनपुट कितना किया था मैंने? हाउ मेनी नंबर ऑफ यूनिट्स वॉज द इनपुट? 10,000. सो मुझे यहां पर इनपुट लिखना पड़ेगा 10,000. नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, नॉर्मल लॉस इन यूनिट्स. सी हियर, पे अटेंशन. दो टाइप का नॉर्मल लॉस, एज आई सेड, वेट लॉस एज वेल एज स्क्रैप. कुछ भी हो जाए, वेट लॉस के पैसे नहीं मिले, बट यूनिट्स तो कम हो गए ना. सो इवन इफ द यूनिट्स आर रिड्यूसिंग इन फॉर्म ऑफ वेट लॉस, यू स्टिल हैव टू कंसिडर इट वाइल कैलकुलेटिंग कॉस्ट पर यूनिट. व्हाई? बिकॉज उतने नंबर ऑफ यूनिट्स नॉर्मल लॉस दैट इज स्क्रैप एज वेल एज द वेट लॉस, दोनों यूनिट्स कम हुए हैं, सो दोनों कंसिडर करने पड़ेंगे. दैट मीन्स मुझे यहाँ पर टोटल 1,500 माइनस करना पड़ेगा. तुम लोग को ये क्वेश्चन आएगा कि मैम, एज यू सेड कि इसका कोई रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है, तो अगर इसका कोई रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है तो वाई डिड वी कंसिडर द यूनिट्स एज वेल? तो समझो कि अगर 1,000 यूनिट्स का रियलाइजेबल वैल्यू है, उतने यूनिट्स कम हो गए इसलिए वी हैड कंसिडर्ड. तो अंडरस्टैंड, वेट लॉस भी तो यूनिट्स कम ही कर रहा है, तो अगर वेट लॉस भी यूनिट्स कम ही कर रहा है दैट मीन्स वो भी कंसिडर करना बहुत जरूरी है. ओके, सो दोनों चीजें कंसिडर होगी. इसका अमाउंट नहीं था इसलिए वो कंसिडर नहीं कर पाए अमाउंट में, बट यूनिट्स में है तो यूनिट्स में वील हैव टू कंसिडर. ओके, सो दोनों मिला के 1,500 वी रोट हियर. लेट्स फाइंड आउट. सो 16,10,000 माइनस 80, यू हैव 15,30,000 अपॉन 10,000 माइनस 1,500 इज 8,500. लेट्स डिवाइड 15,30,000
divided by 8500, you have 180 per unit. How much is it? It is 180 per unit. ये दोनों कहाँ पर use होगा? So abnormal loss में भी मैं 180 लिखूँगी and output में भी 180 लिखूँगी. Okay? अभी दोनों जगह we have to find out the value. सबसे पहले क्या करेंगे? Abnormal loss. So 180 into 200. That comes to 36,000. Okay? Now last वाला find out करना है output. And what is the rule? What have I said? That output का value should always be balancing figure. So balancing figure find out करने के लिए पहले दोनों side का totaling करना पड़ेगा. Whichever side is higher. So इसका totaling we just did for the formula. So that is 16,10,000. minus. So 16,10,000 minus 80 and minus 36. So 14,94,000. How much is the value? 14,94,000. यहाँ पर decimal में नहीं है rate, तो problem नहीं आएगा. 8,300 into 180 करते तो भी उतना ही आता. If you want, you can cross check. 8,300 into 180 comes to 14,94,000. It is still going to remain the same. Okay. So we are done with the first process. Let's start with the second process. ओके सेकेंड प्रोसेस में सबसे पहले क्या लिखना पड़ेगा सेकेंड प्रोसेस में सबसे पहले ट्रांसफर लिखना पड़ेगा सो आई राइट हियर टू ट्रांसफर फ्रॉम प्रोसेस ए अकाउंट कितना ट्रांसफर हो रहा है सो वी आर हैविंग 8,300 यूनिट्स एट द रेट 180 एंड दैट इज 14,94,000 इतना क्लियर है ये हमेशा लिखते थे नाउ लेट्स स्टार्ट विद ऑल द डिटेल्स दैट इज अगेन गिवन इन द क्वेश्चन कैन यू सी फिर से वो लोग ने बोला है कि ये वाले प्रोसेस में इनपुट आया है रॉ मटेरियल इंट्रोड्यूस हुए कितने रॉ मटेरियल इंट्रोड्यूस हुए सो 700 यूनिट्स एट द रेट 200 सो यू हैव टू राइट हियर टू रॉ मटीरियल इंट्रोड्यूस्ड 700 units at the rate 200. So let's just multiply 700 into 200. So that is 1,40,000. 1,40,000 ka aur raw material you have introduced. Iske baad jitne bhi expenses the, jitne bhi expenses upar hue, wo sare expenses yahan par hue. So let's record the expenses. So I'll write two wages. You have two machine expenses. You have two direct expenses, two other factory expenses. Can you see? तुम लोग के सब में ये सब दिया है. I am similarly writing everything here. And last one, you have two indirect material. अभी इसके कुछ भी units नहीं आएंगे. किसी के भी यूनिट्स नहीं तो किसी का भी रेट नहीं सो दैट मींस डायरेक्टली व्हाट यू हैव टू राइट द अमाउंट कितना अमाउंट दिया है सो सबसे पहले वेजेस का दिया है 1,00,000 देन 10,000 सो 1,00,000 फॉर वेजेस 10,000 फॉर मशीन एक्सपेंसेस एंड 10,000 फॉर डायरेक्ट एक्सपेंसेस देन दे आर सेइंग 20 to 500 अदर फैक्ट्री एक्सपेंसेस एंड 10,000 अगेन So 20 to 500 is other factory expenses and 10,000 is indirect material. Okay? So this is done. So once this is done, now let's come to the credit side. Credit side mein sabse pehle again you have weight loss. So kitna percentage diya hai weight loss? So again, now this is very important. I'll write it with another pen just for you all to understand. क्वेश्चन में बोला है टोटल इनपुट ओके सो टोटल इनपुट का कितना परसेंटेज दिया सेइंग 5% तो चलो 5% तो ठीक है ऑफ दोनों मिला के पिछले प्रोसेस से जितना आया वो भी और नए प्रोसेस में और जितने यूनिट्स इंट्रोड्यूस किए वो भी सो 8,300 प्लस 700 कम्स टू 9,000 सो 5% ऑफ 9,000
into 5%, so that is 450. Okay, so 450 likha, but since this is weight loss, iska rate or amount nahi aayega. Iske baad you have normal loss. Now again they are saying 10%, but 10% of total input. Again, how much is the total input? Dono mila ke 9000. So again I'll write it for you all. So 10% of 9000, that comes to 900. Okay, now question mein kya bola hai, how much is the realizable value? So they are saying 10 units ke liye you're getting rupees 2000 in total, not per unit. So let's complete our working note for process B. Theek hai, 10 units ke liye ye wale process mein you are getting 2000 rupees. How much is our scrap? It is 900 units. So 900 units ka kitna? Let's find out. So it is 900 into 2000 divided by 10. So that comes to 1,80,000. ये 1,80,000 इज द रुपीज वैल्यू. सो मैं यहाँ पर अमाउंट में लिखूंगी. मुझे किसी ने पूछा कि मैम पर यूनिट कितना, सो 1,80,000 डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ यूनिट्स, तो एक यूनिट का पता चलेगा. सो 1,80,000 डिवाइडेड बाय 900 इज 200. सो एक यूनिट के पीछे कितना मिल रहा है? 200 रुपया. टोटल कितना मिल रहा है? यू आर गेटिंग 1,80,000. ओके, एंड द लास्ट थिंग दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन, बाय आउटपुट दिया है. सो और लास्ट प्रोसेस है तो कहां पर ट्रांसफर होगा? सो इट विल बाय ट्रांसफर टू फिनिश्ड स्टॉक अकाउंट. कितना है फिनिश्ड स्टॉक अकाउंट में ट्रांसफर? सो दे आर सेइंग द ट्रांसफर इज 7,800. सो मैंने यहां पर लिख दिया 7,800. जितना भी दिया था सब कुछ रिकॉर्ड हो गया. नाउ व्हाट इज द फर्स्ट रूल? फर्स्ट रूल इज टू चेक वेदर द इनपुट इज इक्वल टू आउटपुट. यहाँ का टोटल 9000. लेट्स चेक ऑन द क्रेडिट साइड. 450 प्लस 900 प्लस 7800 या 9150. ओके, सो दिस इज 9150 और ये साइड कम है. नाउ ये साइड कम का मतलब क्या हो गया? कि मैंने सोचा था कि इतने यूनिट्स बनेंगे, बट एक्स्ट्रा यूनिट्स बन गए. कितने एक्स्ट्रा यूनिट्स बन गए? सो 9150 माइनस 9000, सो दैट इज 150. इफ़ यू वांट आई जस्ट शो यू द कैलकुलेशन. लुक हियर, कितने यूनिट्स इंट्रोड्यूस किए थे? 8000 प्लस 8300 प्लस 700, सो दैट इज 9000 यूनिट्स इंट्रोड्यूस किए थे. उसमें से स्क्रैप कितना था? सो 900 प्लस 450 वॉज द स्क्रैप. 1350 माइनस किया, so minus 9000, you got 7650. so this was my normal output. उसके सामने कितना बन गया? extra बन गया, 7800 बन गया. so कितने से extra बना? 150 से extra बना. so this 150 is my abnormal gain जो मैंने यहाँ पर लिखा. so I'll have to write here 2 abnormal. I'll just write once again. so it is 2 abnormal gain. ओके, 150 आ गया. सो दिस इज डन. दिस वॉज जस्ट फॉर क्रॉस चेक तुम लोग को बताने के लिए. नाउ वंस दिस इज डन, वॉट डू वी नीड टू फाइंड आउट? वी नीड टू फाइंड आउट द कॉस्ट फॉर एबनॉर्मल गेन प्लस द आउटपुट. सो सेम फॉर्मूला अगेन. सो प्रोसेस बी, वी नीड टू फाइंड आउट कॉस्ट ऑफ प्रोसेस. नाउ व्हेन वी नीड टू फाइंड आउट द क्रॉस प्लस प्रोसेस, क्या करना पड़ेगा? डेबिट साइड का टोटल चलो फटाफट करो. 1494 1,40,000 प्लस 1,00,000 प्लस 10 प्लस 10, आई एम सॉरी, 1494 प्लस 1,40,000 प्लस 1,00,000 प्लस 10,000 प्लस 10,000 प्लस 22,500 एंड प्लस 10,000. सो इट कम्स टू 17,86,500. मैं यहाँ पर लिख देती हूँ 17,86,500 इज द टोटल. माइनस हाउ मच इज द रियलाइजेबल वैल्यू? द रियलाइजेबल वैल्यू इज 1,80,000. यहाँ पर मैं लिखती हूँ 1,80,000 द होल अपॉन कितना इनपुट था दोनों मिला के? 8,300 प्लस 700, टोटल इनपुट वॉज 9,000. मैंने यहाँ पर लिखा 9,000. एंड कितना यूनिट स्क्रैप था? सो वेट लॉस में 450 लॉस हो गया और स्क्रैप में 900 हो गया.
So 450 plus 900 comes to 1350. मैंने यहाँ पर लिख दिया 1350. Let's find out. So 1786500 minus 1,80,000 gives you 16,06,500 upon 9,000 minus 1350. You have 7,650. Let's divide. So 1,606,500 divided by 7,650. You have 210 per unit as your cost per unit. So cost per unit कितना आ गया? Cost per unit 210 आ गया. कहाँ कहाँ पर use होगा? Abnormal gain के लिए use होगा और output के लिए use होगा. सबसे पहले क्या find out करेंगे? सबसे पहले abnormal gain. So 210 into 150, that is 31,500. Okay. अभी आउटपुट का फाइंड आउट करना है, बट आउटपुट का वैल्यू शुड ऑलवेज बी बैलेंसिंग फिगर. सो ये वाले वैल्यू के साथ 31,500 ऐड करना पड़ेगा. सी यहां तक वैल्यू वी हैव ऑलरेडी गॉट, सो दैट इज 1786,500 प्लस यहां पर आया, सो 31,500 ऐड करना पड़ेगा. सो दिस कम्स टू 18,18,000. यहां पर भी लिखना पड़ेगा 18,18,000 माइनस 1,80,000. सो 16,38,000 इज द बैलेंसिंग फिगर. इफ यू क्रॉस चेक 7,800 इंटू 210 विल ऑल्सो कम 16,80,000. क्यों? क्योंकि कोई डेसिमल नहीं है, राउंडेड ऑफ है. सो डायरेक्टली करेक्ट आंसर आ जाएगा. सो दिस वी आर डन विथ प्रोसेस अकाउंट्स. लेट्स फटाफट डू एबनॉर्मल लॉस. यहाँ पर देखो एबनॉर्मल लॉस कौन सी साइड पे है? क्रेडिट साइड पे है. सो अगर प्रोसेस के क्रेडिट में एबनॉर्मल लॉस, तो एबनॉर्मल लॉस के डेबिट में आएगा टू प्रोसेस ए अकाउंट. कितना है एबनॉर्मल लॉस? 200 यूनिट्स. द रेट इज 180, सो दैट कम्स टू 36,000. ओके, ये वाले प्रोसेस में एबनॉर्मल लॉस हुआ नहीं, ये वाले प्रोसेस में क्या हो गया? एबनॉर्मल गेन. कौन से साइड आया एबनॉर्मल गेन? डेबिट साइड. तो एबनॉर्मल गेन में कौन से साइड लिखना पड़ेगा? क्रेडिट साइड. सो प्रोसेस यहां पर मैं लिखूंगी बाय प्रोसेस बी अकाउंट. कितना? सो 150 इंटू 210, 150 इंटू 210, सो दैट इज 31,500. ओके, ये हो गया. लेट्स क्लोज इट. सबसे पहले एबनॉर्मल लॉस करते हैं. नाउ वॉट एवर इज द केस, उतने ही पैसे मिलेंगे जितने से पहले से डिसाइडेड थे कि जितना अगर लॉस होगा बेचेंगे मार्केट में तो उतना ही पैसा मिलेगा. सो नॉर्मल लॉस के कितना पैसा मिलना चाहिए था? 80. जबकि मेरे को क्या लगा कितना पैसा मिलेगा? 180. कम मिल रहा है मतलब लॉस. सो लेट जस्ट सेल इट. सो बाय एक्चुअल सेल, यू कैन ऑल्सो राइट बाय कैश बैंक. सो एक्चुअल सेल और यू कैन राइट कैश बैंक, एनीथिंग इज फाइन. ओके, सो कितने यूनिट्स आई एम सेलिंग? आई एम सेलिंग 200 यूनिट्स. आई हैव रिकॉर्डेड इट एज 180, जबकि रेट कितना मिल रहा है? 80. सो 200 इंटू 80 करना पड़ेगा, सो दैट इज 16,000. लेट्स क्लोज इट. देखो 200 तो टैली हो गया, जितने यूनिट्स थे उतने सारे बेच दिए, बट जितना पैसा सोचा था उतना नहीं मिला, सो लॉस हो गया. पीएनएल में ट्रांसफर करेंगे, सो 36,000 माइनस 16, सो दैट कम्स टू 20. सो दैट विल गो टू बाय कॉस्टिंग पी एंड एल अकाउंट. ओके, नाउ लेट्स क्लोज एबनॉर्मल गेन. नाउ डू यू रिमेंबर व्हाट इज द केस फॉर एबनॉर्मल गेन? कौन से प्रोसेस में एबनॉर्मल गेन हुआ है? बी में हुआ है. टोटल लॉस कितने का होता है? 1,350 का. उसमें से कितना रिकवर हो गया? 150. व्हाट आई कैन रादर से इज, ये तो वेट लॉस है तो ये कंसिडर मत करो, बट 900 में से भी तो 150 रिकवरी हुआ है. ओके, सो अगर रिकवर हुआ है तो किसके सामने एडजस्ट करना पड़ेगा? ओके, सो ये 900 के सामने एडजस्ट करना पड़ेगा. डिड यू गेट व्हाई डिडंट आई कंसिडर 450? अंडरस्टैंड, 450 तो वेट लॉस है. वेट लॉस मतलब ये तो इवेपोरेट हो गया, इसके सामने एडजस्ट हो ही नहीं सकता. बट ये 900 जो मैंने कंसिडर किया था उसके सामने वो एडजस्ट हो सकता है.
किसी ने मुझे पूछा कि मैम फाइनल लॉस कितना, सो 900 माइनस एबनॉर्मल गेन, एबनॉर्मल गेन कितना है 150, सो 900 माइनस 150 करोगे सो यू विल गेट द नेट लॉस. तो मुझे एडजस्ट किसके सामने करना पड़ेगा, नॉर्मल लॉस के सामने. कितने यूनिट्स एडजस्ट करने पड़ेंगे, 150 यूनिट्स. क्या रेट से एडजस्ट करना पड़ेगा, 200 से. सो 150 इंटू 200 so that comes to 30,000. okay, come on, let's close it. see 150 and 150 units remain the same. the extra amount, the gain amount, since the credit side is higher, will get transferred to, I'm so sorry, this side. so 1,500 will get transferred to कॉस्टिंग पी एंड एल अकाउंट. ये साइड ज़्यादा था, दोनों साइड वो वैल्यू लिखा, माइनस 30,000, 1,500 डेबिट साइड पे बैलेंस, दैट इज योर गेन. सो वी आर डन विद दिस सम. यू कैन कॉपी दिस सम एंड वील मीट यू इन द नेक्स्ट सेशन.